तो हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हो आप लोग। आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ आपकी फेवरेट चीज़ के बारे में। तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ 20 चॉकलेट्स नेम। तो बच्चों, क्या कहते हो, जल्दी से वीडियो को शुरू करें। चलो देखते हैं सबसे पहले कौन सा चॉकलेट आता है। ये कौन सा चॉकलेट है बच्चों, आपने खाया है क्या? वेरी गुड बच्चों, इसका नाम है डेयरी मिल्क। चलो अब बताओ बच्चों, ये कौन सी चॉकलेट है? ये तो आपने खाया ही होगा, इसका नाम है किट कैट चॉकलेट। वेरी गुड बच्चों, चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करो। ये बताओ बच्चों, ये वाली चॉकलेट किस किस बच्चे ने खाई है, हैंड्स अप करो। वेरी गुड बच्चों, इसका नाम है पर्क। मैंने तो इसको बहुत खाया है। चलो बच्चों अब बताओ, ये कौन सी चॉकलेट का नाम है, इसका नाम आपको पता है क्या? वेरी गुड बच्चों, मुझे उम्मीद ही थी कि आप ये नाम बता देंगे। इसका नाम है मंच चॉकलेट। अब बताओ बच्चों, ये वाली चॉकलेट किस किस बच्चे ने खाई है, किसको किसको बर्थडे में ये वाली चॉकलेट मिली है? इसका नाम है स्नीकर्स। वेरी गुड, हम लोग बहुत अच्छे कर रहे हैं। चलो बच्चों अब ये वाली बताओ, 1 स्टार, 2 स्टार, 3 स्टार, 4 स्टार, 5 स्टार। जी बच्चों, इसका नाम है 5 स्टार चॉकलेट। चलो बच्चों अब देखते हैं अगली कौन सी चॉकलेट आने वाली है। इसका क्या नाम है बच्चों, जल्दी से बताओ। ये तो किसी प्लेनेट के नाम पे रखी गई है, तो इसका नाम है मार्स चॉकलेट। वेरी गुड, ये वाली चॉकलेट बच्चों आपने खाई है क्या? मैंने तो इसको कभी नहीं खाई। वेरी गुड, चलो बताओ इसका नाम। इसका नाम है गैलेक्सी चॉकलेट। आप लोग को पसंद है क्या ये चॉकलेट, जल्दी से बताओ। ये वाली चॉकलेट कौन सी है बच्चों, इसका नाम क्या है? चलो मुझे बताओ जल्दी से कमेंट बॉक्स में। इसका नाम है बाउंटी चॉकलेट। वेरी गुड बच्चों, हम लोग बहुत अच्छा कर रहे हैं। इसका क्या नाम है बच्चों, इसका नाम पता है क्या आपको? ये कभी खाई है आपने, जल्दी से मुझे बताओ तो कमेंट बॉक्स में जल्दी से बताओ। इसका नाम है फ्यूज चॉकलेट। चलो अब बच्चों ये वाली बताओ। ये देखो, ये टूटी हुई है, टूटी हुई है मतलब इसका नाम है क्रंच चॉकलेट। वेरी गुड, चैनल को सब्सक्राइब कर लिया कि नहीं बच्चों? ये वाली बताओ। चलो इसी के साथ साथ मुझे ये वाली बताओ बच्चों, जल्दी से बताओ। इसका नाम है मिल्की बार चॉकलेट। ये भैया बहुत ही प्यारी होती है। चलो अब ये वाली चॉकलेट बताओ। ये तो आपने कभी नहीं खाई होगी बच्चों, वादा करता हूँ। तो इसका नाम है टोबलेरोनो चॉकलेट। तो बच्चों ये वाली चॉकलेट किसने किसने खाई है, जल्दी बताओ। ये वाली बताओ। अच्छा चलो, ये वाली तो आपने ज़रूर खाई होगी। इसका नाम क्या है बच्चों? इसका नाम है बॉर्नविले चॉकलेट। इसमें फ्रूट्स होते हैं, नट्स होते हैं। ये वाली चॉकलेट बताओ बच्चों। ये वाली चॉकलेट किस किस बच्चे ने खाई है? तो इसका नाम है फेरिएरो रोचर चॉकलेट। वेरी गुड बच्चों। चलो अब देखते हैं अगली कौन सी चॉकलेट आती है। अरे वाह, ये तो हम सब की फेवरेट है। इसका नाम है किंडर जॉय। ये तो हमने ज़रूर खाई है। चलो बच्चों अब देखते हैं अगला कौन सा आता है। तो अगला चॉकलेट आ चुका है बच्चों। इसका नाम क्या है, इसका नाम बताओ जल्दी से। आलमंड ट्रीट। कौन सा? टेम्पटेशन चॉकलेट। वेरी गुड, ये भी हमने ज़रूर खाई है बच्चों, आपने खाई है क्या? इसका क्या नाम है बच्चों, जल्दी से बताओ तो मुझे। इसका नाम है जेम्स चॉकलेट। वेरी गुड। चलो बच्चों अब ये वाली चॉकलेट तो किसी ने नहीं खाई होगी, मैंने भी कभी नहीं खाई इस चॉकलेट को। क्या नाम है इसका बच्चों? M&M's चॉकलेट। वेरी गुड। अब ये वाली चॉकलेट बताओ बच्चों, किसने किसने खाई है? मैंने तो खाई है भाई। इसका नाम है लॉटी चोको पाई चॉकलेट। वेरी गुड बच्चों, तो इस तरीके से हमने सारी चॉकलेट के बारे में पढ़ लिया, सारी चॉकलेट के नाम से याद कर लिए। अब हम लोग इसको दुकान पे ज़रूर खरीदेंगे। तो चैनल पर अभी तक आप वीडियो देख रहे हैं ना बच्चों, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय बच्चों। ऐसी ही चॉकलेट के लिए और भी चैनल को सब्सक्राइब करो जल्दी से। बाय बाय।